ये लड़की आंखें खोलकर छींकने का रिकॉर्ड बनाने जा रही है। ये है एक हिरन का बच्चा जिसे कि अभी अभी रेस्क्यू किया गया है और शायद ये अपनी माँ को ढूंढ रही है। पता नहीं ये अंकल यहाँ पर क्या कर रहे थे कि एक मधुमक्खी उनके नाक में घुस जाता है। मुझे लगता है ये परफेक्शन का एक बेस्ट एग्जाम्पल है। पहली बार इस वीडियो को देखने पर मुझे ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे हो क्या रहा है। यार पता नहीं मुझे यहाँ पर दो बत्तख क्यों दिख रहे हैं। लगता है इस बंदे ने इस स्लाइड को करने के लिए काफी सालों तक मेहनत किया होगा। मुझे लगता है इस लड़के ने उस कहावत को कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले लिया होगा कि झूठे दोस्त पालने से अच्छा है सांप पाल लो। आप कमेंट करके बताओ कि इतना बड़ा खतरा मोल लेने के लिए इस लड़के को कौन सा अवार्ड मिलना चाहिए। पहली बार देखने पर मुझे ये वीडियो समझ में नहीं आया था। क्या आपको समझ में आया?